الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد وقال الله تبارك وتعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به رواه البخاري وعن أبي هريرة رضي الله عنه قالوا يا رسول الله متى وجبت لك النبوة قال وآدم بين الروح والجسد أو كما قال رسولنا وحبيبنا صلى الله عليه وسلم على ما رواه الترمذي في سنن میرے محترم بھائیوں اور دوستوں اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا شکر ہے کرم ہے کہ اس نے ہمیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور ہمیں ایسا نبی عطا فرمایا جو سارے نبیوں کا امام ہے ایسا نبی عطا فرمایا جو سارے نبیوں کا سردار ہے آپ کی آمد ربیع الاول کے مبارک مہینے میں ہوئی اور آج ربیع الاول کی 3 تاریخ ہے تو یہ مہینہ اس لیے ہمارے لیے باعث خوشی ہے کہ اس میں ہمارے سردار تشریف لے ہمارے نبی تشریف لے ہمارے آقا تشریف لے جن کا غلام ہونا ہمارے لیے سعادت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ صرف ربیع الاول کے ساتھ خاص نہیں ہے کہ جب ربیع الاول کا مہینہ ہو تو ہم آپ کا تذکرہ کریں اور اس کے علاوہ نہ کریں بلکہ آپ کا تذکرہ تو صبح شام کرنے کے لائق ہے ہر مہینے ہر ہفتے ہر روز کرنے کا ہے لیکن چونکہ ربیع الاول کے مہینے میں ذرا آپ کی آمد کی یاد تازہ ہو جاتی ہے اس لیے ہمارے تذکرے بھی دوبارہ شروع ہو جاتے ہیں یوں ہم نہیں کہتے کہ ہم کرتے ہی صرف ربیع الاول میں ہیں تو اس نسبت سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یادیں سینوں میں تازہ ہو رہی ہیں تو میں نے بھی چاہا کہ ربیع الاول کے جو جمعے ہیں درمیان میں کوئی اور عارضانہ پیش آ گیا انشاءاللہ اس کو شان مصطفیٰ پہ بیان کریں گے سرکار کی شان بیان کریں گے اور آپ کی زندگی مبارک بیان کریں گے کہ اس میں ہمارے لیے جنت ہے غلامی آپ کی یہی تو ہماری سرداری ہے اور کسی نے کہا تھا نا کہ یا رسول اللہ تیری معراج کہ تو لوح و قلم تک پہنچا میری معراج کہ میں تیرے قدم تک پہنچا یا رسول اللہ تیری معراج کہ تو لوح و قلم تک پہنچا میری معراج کہ میں تیرے قدم تک پہنچا ہمیں تو یہی معراج لگتی ہے کہ سرکار کے قدموں تک پہنچ جائیں اور ہماری زندگی کی شام وہ سب سے بہترین ہوگی جب ہم دنیا سے جانے لگیں اور ہماری روح پرواز ہونے کا وقت آئے تو وہ وقت وہ ہو کہ مدینہ طیبہ میں مسجد نبوی میں آپ کے حجرہ شریفہ کے پاس آپ کے قدموں کی جانب جو جگہ ہے وہاں قدموں کی جانب ہمارا سر ہو اور روح پرواز کر جائے ہم نے 100 پایا 1,00,000 پایا سب کچھ پایا اگر ہمیں سرکار کے قدموں میں سر رکھ کر جان دینے کا وقت مل جائے اور ایسا ہوا کئی صحابہ کو اللہ تعالیٰ نے یہ عطا فرمایا جنگوں کے موقع پر ایسے ہوا ایک صحابی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے اعلان فرمایا کہ میں یفدی لی نفسہ کون ایسا ہے جو آج میرے اوپر اپنی جان کو قربان کرے وصب الیہ خمسۃ من الانصار احد کے میدان میں 5 انصاری صحابہ لپک کر آپ کی طرف اٹھے آپ کا دفاع کرنے کے لیے تو وہ سارے جان نچھاور کرتے چلے گئے اور آخر میں ایک صحابی بچ گئے ان کو گہرے زخم آ گئے اتنے میں اور صحابہ بھی پہنچ گئے جب ان کو گہرے زخم آئے تو ان کو اٹھا کے لایا گیا حدیث میں ہے جب آپ کے پاس لایا گیا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے قدمین مبارک کے پاس اس نے آ کے سر رکھا وَصَّدَهُ بِقَدَمَيْهِ اللہ کے نبی نے اپنے پاؤں مبارک کو اس کے لیے تکیہ بنایا
और उसने अपना सर आगे घिसट कर आपके कदमों पर रख दिया और वहीं आपकी उन सहाबी की रूह परवाज कर गई। क्या मौत है। हम तो नबी पर जाने देने के लिए फिरते हैं। जब अहद का मौका आया, मैं अपने नबी का बता रहा हूँ कि हम तो उनके लिए सब कुछ लिए फिरते हैं, उनके कदमों में मौत आना हमारी मेराज है। जब अहद का मौका आया तो अल्लाह के नबी ने मशवरा किया कि हमें जंग यहाँ अंदर रह कर लड़नी चाहिए। मदीना शहर की चार दीवारी थी जिसको दिफाई जंग कहते हैं, कि हम अंदर रहेंगे, दुश्मन बाहर से आएगा, हम अपना दिफा करेंगे, जिसमें हमारे आदमी शहीद नहीं होंगे, दुश्मन बाहर पड़ा रहेगा, उसको फ़ायदा कोई नहीं पड़ा रहने का, हम अपने मरकजी दरवाजे महफूज कर लेंगे, या हम बाहर निकल कर खुले मैदान में लड़ें। तो सहाबा की अब राय देखें, इसको कहते हैं सच्चे आशिक रसूल, सच्चे गुलामान मुस्तफ़ा। तो कुछ सहाबा उठ उठ कर बोल रहे थे, या रसूल जी भाई, हम बाहर निकल कर लड़ना चाहते हैं। वजह सुनना, या रसूल अल्लाह, जब बदर की जंग थी, बदर की जंग अचानक हुई थी, प्री प्लान्ड नहीं थी, यानी ये नहीं मालूम था कि आगे जंग होने लगी है। आपने कुछ सहाबा को साथ लिया था कि अबू सुफियान का तिजारती लश्कर आ रहा है, उसको रोकना है, उसी से मुजाहमत करनी है बस, उसमें कोई जंग का सीन ही नहीं था। लेकिन वो तो रास्ते में गए तो फिर जंग का नक्शा बन गया, इंशाल्लाह उसको भी अर्ज करेंगे, बदर के पूरे जंग को। तो वो उसमें कुछ सहाबा जा सके थे, सारे नहीं गए थे, इसलिए 313 कहते हैं। सहाबा तो उस वक्त मदीना में ज़्यादा मौजूद थे। तो बदर की जंग तो यूं हुई थी, उसमें कई सहाबा शहीद भी हुए थे, 70 सहाबा शहीद हो गए। अब उहद का मशवरा ले रहे हैं, जो सहाबा पीछे बच गए थे, नहीं जा सके थे, इनके साथ ही शहीद हो गए, ये बच गए, अभी उठ उठ कर, या रसूल अल्लाह, मेरी राय जी भाई, हमारी राय के बाहर निकल कर लड़ें। क्यों भाई? इसलिए कि बदर के मौके पर तो हमें पता ही नहीं था कि जंग होनी है, हम चाहते हैं कि हम खुले मैदान में निकलें, आपके दिफा में हम अपनी जान निछावर करते चले जाएं। हमें लुत्फ आएगा कि जब आपके दिफा में हम नीचे गिरेंगे और हमारी लाशें गिरेंगी तो हमें मज़ा आएगा। क्या सहाबत है कि अपनी जान को कुर्बान करने के लिए हाथ उठा उठा के मशवरे दे रहे हैं कि हम आप पर कुर्बान होना चाहते हैं। तो मेरे अजीज भाई, हम ऐसे नबी के उम्मती हैं, जैसे वो जान निसारान थे ऐसे हम भी जान निसारान हैं। अल्लाह गवाह इंशाल्लाह इस बात पर कि अल्लाह के नबी के लिए हम अपनी जानें, औलादें, माल, दुनिया, मता सब कुछ लटाने को तैयार हैं। अल्लाह हमारे दिलों से वाकिफ़ है, अल्लाह हमारे जज्बों को कबूल फरमाए। उस नबी के लिए अपना माल लुटा देना, उस नबी के लिए अपनी जान लुटा देना, उस नबी के लिए औलादें लगा देना, उस नबी पर अपने जज्बात लगा देना, उस पर अपनी ख्वाहिशात लगा देना, अपने दिल के अरमानों पर छुरियाँ फेर के उसकी ग़ुलामी करना, ये हमें अजीज़ है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही सब कुछ हैं। आपकी आमद ही से दुनिया को दुनिया का सही रंग मिला। जब ये ज़मीन रुकी हुई थी, ये फलक थमा हुआ था, चले जब मेरे मोहम्मद तो जहाँ ने चलना सीखा। आप चले हैं तो दुनिया को भी चलना आया, वरना आपसे पहले किसी को क्या पता था कि दुनिया क्या होती है। आपसे पहले दुनिया सिसक रही थी, दुनिया जुल्म की कश्ती में ऐसी थी जैसे अभी डूब गई, जुल्म की चक्की में ऐसी थी जैसे अभी पिस गई, और ऐसे हालात में चल रही थी कि इंसानियत को इंसानियत का माना मफहूम तक से वाकिफ न थी। आप अलैहिस्सलाम की आमद से पहले एक ऐसा बदतरीन दौर गुजर रहा था जिसमें रहम का लफ्ज खुद शर्मिंदा हुआ था और अपनी जगह ढूंढता फिर रहा था कि मुझे भी कहीं कोई जगह मिलेगी कि रहम भी कोई चीज़ होती है। इंसानियत नाम की कोई चीज़ नहीं थी। मारूफ बातें हैं, कभी घोड़ा आगे बढ़ाने पे झगड़ा, कभी पानी पहले पिलाने पे झगड़ा, कि अगर दो आदमी घोड़ा लेकर जा रहे हैं, एक ने एड़ लगा के घोड़ा आगे कर लिया, जंग छिड़ जाती थी, लड़ाई छिड़ जाती थी कि तू होता कौन है मुझसे घोड़ा आगे बढ़ाने वाला। पानी पिलाने के लिए गए हैं, एक ने घोड़ा आगे बढ़ाकर पहले पानी पिला लिया, अपना ऊँट आगे बढ़ाकर पहले पानी पिला लिया, तलवारें नियाम से बाहर आ जाती थीं और फिर लड़ाइयाँ होती थीं, फिर नस्लों की नस्लों तक लड़ाइयाँ चलती थीं। मुआफ़ करना, दरगुजर, इससे इंसानियत वाकिफ नहीं थी। औरतें और बच्चियाँ, इनके साथ जानवरों जैसा बदसलूक होता था, जानवरों जैसा। वो कैसे? जब कोई इंसान मर जाता तो जिस तरह उसका सामान आगे विरासत में मुंतकिल होता था, उसके गुलाम विरासत में आगे मुंतकिल होते थे, औरतें भी ऐसे ही आगे विरासत में मुंतकिल हो जाती थीं।
और उसकी बीवियाँ वो आगे ऐसे विरासत में चली जाती थी, कोई भाई की विरासत में आई, कोई किसी की विरासत में आई, वो बिकती रहती थी। और औरत पर ऐसा जुल्म होता था कि औरत को बाज किस्म के खानों से रोका हुआ था कि ये खाने सिर्फ मर्द खा सकते हैं, औरत की जरूरत नहीं है वो खा सके, चाहे औरत जो हो, माँ हो चाहे बेटी हो, औरत जात है वो ये खाने नहीं खा सकती। जैसे हमारे यहाँ मुतकब्बिर लोग अपने मुलाजमों को अपने साथ बिठाकर खाना नहीं खिलाते, ये खाना तू नहीं खा सकता, चल रोटी दाल खा चला जाओ, ये भी तकब्बुर है। लेकिन वहाँ औरत के लिए मखसूस था कि तू ये खाने नहीं खा सकती। औरत को सामान की तरह मुंतकिल किया जाता था, सामान की तरह बेचा जाता था, ये तो औरत की हैसियत थी ना, वो माँ थी तो माँ की कोई हैसियत नहीं, बेटी है तो बेटी की कोई हैसियत नहीं, बीवी थी खुदा की पनाह। ऐसा जुल्म था कि एक आदमी जितनी शादियां करना चाहता कर सकता था, ये तो चलो एक जुल्म हो ही गया। अगला जुल्म उनके यहाँ तलाक का निज़ाम कैसा था, वो औरत को तीन तलाकें देते थे, उस वक्त भी ज़माने जहलियत में तीन तलाकें थीं, लेकिन जुल्म भरी, एक तलाक दे दी तो उस तलाक के बाद औरत इद्दत में बैठी हुई है, तो वो क्या करते थे, वो कहते थे कि अभी दूसरी तलाक नहीं देनी, वो इद्दत को कोई हैसियत नहीं देते थे, कहते थे तीन तलाकें हैं ना मेरे पास, उसको लटकाए रखते, फिर दरमियान में कुछ हो गया तो एक और दे दी, वरना फिर कई साल लटकाए रखते। औरत बैठी है ना, आगे निकाह करने की है ना ये घर लाने को है, और उसकी ज़िंदगी ऐसे ही गुजरा देते थे कि तलाकें तीन पूरी होंगी तो आगे जाएगी, वो उसकी इद्दत ही गुजरती रहती थी सालों साल। ये औरत की हैसियत थी, जिस औरत का शोहर फौत हो जाता था उसकी इद्दत कैसे बुरी होती थी, वो पूरा एक साल, ये ज़माने जहलियत बता रहा हूँ, फिर मैं आपको अपना नबी बताऊँगा, मेरे नबी जिस ज़माने में है, ज़माने जहलियत में जिस औरत का शोहर फौत हो जाता था एक साल के लिए वो कमरे में बंद कर दी जाती थी, कमरे के अंदर रहती, जैसे काल कोठड़ी हमारे यहाँ, एक बंद कमरे में डाल दी जाती, वहीं उसको खाना अंदर डाला जाता था, कोई औरत कोई आदमी उसके अंदर जाकर उसको खाना हाथों में नहीं पकड़ा सकता था, खाना ऐसे आगे कर देते थे। एक साल तक वो ऐसे रहती, साल के बाद एक कबूतर लाया जाता, वो कबूतर को पहले किसी जगह रखा जाता जिसमें वो मर जाता, ज़िबा से मरता नहीं था, कमरे में बगैर पानी दाने के डाल के मार दिया जाता था। जब वो कबूतर मर जाता तो ऐसे कई कबूतर लाए जाते, फिर वो मुर्दार बदबूदार कबूतर लाकर औरत अपने पूरे जिस्म से रगड़ती तो उसको मुंह से भी रगड़ना होता था, कई औरतें उसी बदबूदार कबूतरों से बेहोश हो जाती थी कि उनका हिस्सा था। इस तरह औरत जाकर एक साल बाद बेवा औरत इद्दत से बाहर आती थी। ये तो वहाँ का ज़माना था, ये वहाँ का मुआशरा था। और फिर बेटी, उसको तो सारी जानते हैं, जिंदा बेटियों को दफन कर देते थे, जिंदा बेटी को। एक आदमी सफर पर गया, वापस आया, बेटी बड़ी हो गई थी, क्योंकि उनके सफ़र होते थे सालों के, तिजारती सफ़र होते थे, हमारी तरह जहाज़ों के तो थे नहीं। वो सफ़र पर गया, वापस आया तो घर में बच्ची खेल रही थी तीन चार साल की। तो उसने पूछा बीवी से कि ये कौन है, उसने कहा तुम्हारे जाने के बाद जो बच्चा पैदा होना था ये वो ही तुम्हारी बेटी है। उसकी उम्र तीन चार साल नहीं होगी, ज़्यादा होगी, क्योंकि अगले वाक्य में जो तज़किरा है उससे लगता है कि वो तकरीबन 7-8 साल की हो। वो उसने कहा बीवी को कि इसको मैंने कहीं ले जाना है, इसकी तैयारी करो। और उसने बीवी और बच्ची को कपड़े पहना के, जो बाहर जाने के लिए बच्चियाँ पहनती हैं, भेज दिया, उसको दूर ले गया, और दूर ले जाकर एक जगह गड़ा खोदा, आए गड़ा खोदा, तो गड़ा खोदते खोदते जब खोद लिया कुछ, अब मज़ीद नीचे मिट्टी गिर गई थी गड़ा खोदने से, तो मिट्टी कैसे निकालता, अगर ये अंदर जाता है तो मिट्टी अंदर से बाहर फेंक नहीं सकता, तो गड़ा थोड़ा ऊंचा है। तो इसने बेटी को नीचे खड़े होकर ऊपर से बुलाया, बेटी अंदर चली गई, इसने ऊपर से अब डोल दिया, रस्सी साथ बंधी हुई थी, डोल नीचे दिया, बेटी को कहा कि जो अंदर मिट्टी है वो भर, तो बच्ची मिट्टी उठा उठा कर उस डोल में भरती, तो इससे लगता है कि 7-8 साल की होगी वो बच्ची, उस डोल में भरती, जब भर जाती तो उसको खींचता, तो बट्टी फिर बेटी पीछे अपने बाप के लिए दूसरी मिट्टी इकट्ठे करना शुरू कर देती कि अभी दूसरी मिट्टी फिर मैंने डालनी है। ओ भाई इसको समझाओ भाई,
چلیں آپ ادھر متوجہ ہوں. واؤ شاید دماغی لحاظ سے کچھ کمزور ہے. چلیں. وہ باپ وہ باہر کھینچتا مٹی کو باہر پھینکتا, اتنی دیر میں بیٹی پیچھے باپ کی سہولت کے لیے دوسری مٹی اکٹھی کرنا شروع کر دیتی تاکہ بالٹی میں بھرنے میں سہولت ہو. پھر وہ نیچے ڈول ڈالتا, پھر وہ اس میں مٹی اٹھا کر ڈالتی. جب اتنی مٹی نیچے سے نکال لی گئی کہ اب وہ بچی گر سکتی تھی اندر, تو اس نے آخری دفعہ جب ڈول نکال لیا تو جو مٹی باہر اکٹھی کر کے بیٹھا تھا وہ اس نے اوپر گرانا شروع کر دیا. پھر وہ کہتی تھی بابا بابا, اور یہ مٹی ڈالتا رہا. وہ کہتی تھی بابا بابا میں اندر ہوں میں اندر ہوں, مٹی ڈالتا رہا حتیٰ کہ اس کی آواز دبنا شروع ہو گئی. پھر وہ بابا بابا کہتے کہتے مر گئی, جس نے باپ کے ڈول میں مٹی ڈالنے کے لیے پہلے اکٹھی کر لیا کرتی تھی کہ میرے باپ کو تکلیف نہ ہو. یہ بعد میں مسلمان ہو گئے, اللہ کے نبی کے پاس ہے, کہا یا رسول اللہ میں نے ایسے ایسے کیا ہے, میرا دل اب مجھے اندر سے مجبور کرتا ہے اور میرا ضمیر مجھے جھنجھوڑتا ہے کہ اس کی توبہ نہیں ہوگی, میں کیا کروں؟ عمل تو برا تھا لیکن اسلام کی عظمت بیان کرنے کے لیے اللہ کے نبی نے فرمایا ان الاسلام یہدی ما کان قبلہ, کہ اسلام پچھلے تمام گناہ مٹا دیتا ہے جو زمانے کفر میں ہوتے ہیں, وہ ختم ہو چکے ہیں. عمل تو برا تھا لیکن اسلام کی شان یہ کہ گناہ مٹا دیتا ہے. یہ ہے اس زمانے کا دستور چل رہا تھا جب میرے نبی ابھی دنیا میں تشریف نہیں لائے, اور جب آپ آ گئے دنیا میں اب آپ نے کیا رخ دیا. اب دیکھیں ان کے ہاں بیویاں آگے وراثت میں منتقل ہو جاتی تھیں, بیٹیاں زندہ دفن کر دی جاتی تھیں, اور ان کی مائیں, ماں کا کوئی تقدس نہیں تھا, اور عورت کو طلاق ہو جائے اس کی کوئی زندگی نہیں تھی, وہ ساری زندگی رول جاتی. اب سرکار تشریف لے, اب آپ نے دیکھا کہ بیٹی کے ساتھ یہ ہو رہا ہے کہ اس کو زندہ دفن کر دیا جاتا ہے. پھر آپ نے فرمایا لوگو من ولید لہ ابنۃن, جس کو اللہ ایک بیٹی دے, فلم یعیدہا ولم یوہینہا ولم یؤثر ولدہ علیہا, صرف تین کام کر لے, بیٹی پیدا ہو, لم یعیدہا اسے زندہ دفن نہ کرے, سرکار آ گئے ہیں, ولم یوہینہا اور جب وہ بڑی ہو جائے اس کو عزت دے, ولم یؤثر ولدہ علیہا بیٹی اور بیٹے میں فرق نہ ہونے دے, اس کو وہ یہ نہ محسوس کرے کہ بیٹے کا مقام زیادہ ہے بیٹی کا کم ہے, یہ نہ ہونے دینا, اس کو برابر رکھنا. اگر اللہ نے کسی کو بیٹی دی اور اس نے زندہ دفن نہیں کی, اس کی بے عزتی نہیں کی, عزت کی اور اس کو بیٹے کی طرح پیار محبت دیا, کہ ادخلہ اللہ الجنہ, اسے داخل جنت مبارک ہو. یہ میرے نبی نے آ کر دیا. اب وہ صحابہ بیٹیوں کو سینے سے لگانے والے بن گئے, وہ جو کل تک کافر تھے بچیوں کو زندہ دفن کرتے تھے, میرے نبی نے شان بڑھائی. پھر ایک قدم آپ آگے بڑھے, آپ نے فرمایا من کانت لہ ابنتان, اللہ اگر دو بیٹیاں دے دے, آپ نے فرمایا احسن الیہما ما صحبتاہ, جب تک وہ دو بیٹیاں اس کے پاس رہیں, یعنی گھر نہیں بنے ان کے, جب تک اس کے پاس رہیں وہ ان کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آتا رہا, پیار دیتا رہا, کا دن قیامت میں جب یہ آئے گا ادخلہ اللہ بہا الجنہ, اللہ ان بیٹیوں کی وجہ سے, بلکہ یہ بیٹیاں اس کو سیدھی جنت میں لے جائیں گی. پھر کسی کی بیٹیاں تین ہو جائیں, میرے نبی نے ایک قدم اور آگے بڑھایا, آپ نے فرمایا من کان لہ ثلاث بنات, جس کو اللہ تین بیٹیاں دے اور وہ کیا کرے, فأدبهن وزوجهن وأحسن إليهن, بیٹیاں تین ہو گئی ہیں, اب ان کو کیا کرے, ان کو دینی تعلیم تربیت دے, اور بڑی ہو جائیں ان کی شادیاں کر دے, اور پھر ان کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آتا رہے, کا جنت مبارک ہو. پھر آپ نے فرمایا من ابتلی بشیء من البنات, تین نہیں زیادہ بیٹیاں ہو گئیں, اور زیادہ بیٹیوں کی وجہ سے وہ کچھ ادمیشوں میں پڑ گیا, رشتے ہو گئے داماد صحیح نہیں ملے, رشتے نہیں مل رہے, کوئی پریشانیاں اس کو آ گئیں, بیٹیاں زیادہ تھیں, آپ نے فرمایا جو ادمیش میں ڈالا گیا, یعنی وہ پھر بھی اللہ کے فیصلوں پہ راضی رہا, بیٹیوں کے ساتھ حسن سلوک سے رہا, اس کا مقام کیا ہوگا؟ کہا جب یہ انسان قیامت والے دن اٹھے گا, اگر بالفرض اس کے گناہ بھی ہوئے, یہ جہنم کی طرف لے جایا جائے گا, جب یہ جہنم کے قریب جائے گا تو اس کو آگے ایک دیوار نظر آئے گی, جب دیوار دیکھے گا قریب جائے گا تو اس کی وہی بیٹیاں ہیں جس کو اس نے دنیا میں پیار محبت سے پالا تھا, وہ کہیں گی بابا دنیا میں تو نے ہمارے ساتھ اچھا رویہ اختیار کیا, آج تیرا داخلہ جہنم بند ہے,
हम तेरे लिए आगे दीवार हैं, उसको वहाँ से मोड़कर जन्नत की तरफ रवाना कर दिया जाएगा। ये वो बेटियाँ हैं जिनको मेरे नबी ने मकाम दिलाया, और ये वो बेटियाँ थीं जिनको मैंने बताया कैसे जिंदा दफन करते थे। ये मेरे आका की आमद है, ये मेरे आका की आमद है। जब आप आए तो सबको जीना आया है, ये ज़मीन रुकी हुई थी, ये फलक थमा हुआ था, चले जब मेरे मोहम्मद तो जहाँ ने चलना सीखा। अब जहाँ को चलना आया कि जिंदगियाँ कैसे गुजारी जाती हैं। फिर ये औरत थी कि जिसको तलाक देते, तो मैंने आपको बताया फिर उस बिचारी के साथ क्या होता था। अब मेरे नबी आए का तीन तलाकों का हक हासिल है, वो पहले भी उनको तीन का था। आपने कहा अब ऐसा नहीं होने दूंगा, अब औरत को इज्जत मिलेगी। क्या इज्जत मिलेगी? कब एक दफ़ा तलाक दे दी है, शरीयत ने उसकी इद्दत रखी है, वह इद्दत थोड़ी अरसे में मुकम्मल हो जाती है। जब इद्दत मुकम्मल हो जाएगी फिर तू तलाक दे या ना दे, खुद तलाक याफ्ता हो गई, वो अगले शोहर के पास जा सकती है, तेरी इजाज़त की उसको कोई ज़रूरत नहीं है। तो किसी औरत को आंधा लटका नहीं सकेगा। तो औरत की इद्दत रख दी, उनके यहाँ इद्दत का तसव्वुर था लेकिन इद्दत की मुद्दत नहीं थी कि जब तक शोहर रोके रखे तीन तलाकें पूरी ना करे तो इद्दत चल रही है, वो सालों साल ही चल रही है। आपने मेरे आका रहमतुल्लिल आलमीन का मोहम्मद अरबी आया है, अब सारे जहानों के लिए रहमत वाली हस्ती आई है, अब औरतों के साथ ऐसा ना होगा। अब वो इद्दत पूरी करते निकाह कर सकती है, भला तू अगली तलाक दे या ना दे उसे तेरी ज़रूरत ही नहीं है। ये मेरा नबी है जब आ रहा है लोगों के लिए रहमत बनकर आ रहा है। पहले औरत बिकती थी, औरत सामान में तरके में मुंतकिल हो जाती थी, इसकी कोई हैसियत नहीं थी। और जब आप तशरीफ ले, कुरान आया लिज़्ज़करी मिस्लु हज़्ज़िल अनसायीन का बाप फौत होगा, जिस औरत को तुम एक रुपया तक नहीं देते थे बल्कि खुद इस औरत को तरके में आगे भेज देते थे, ये औरत आज उस बाप के तरके की हकदार होगी और तुम इसका तरका रोक नहीं सकते। दो हिस्से बेटे को मिलेंगे तो एक बेटी को मिलेगा, ये ना आगे किसी के यहाँ बिक कर जाएगी, ना विरासत में आगे मुंतकिल होगी, ना इस पर कोई कब्जा, तो बड़ी दूर की बात है इसके माल पे भी कब्जा नहीं कर सकता। ये बाप की जायदाद में हिस्सेदार होगी, ये भाई की जायदाद में हिस्सेदार होगी, ये माँ की जायदाद में हिस्सेदार होगी, ये बेटे की जायदाद में हिस्सेदार होगी, ये अपनी बेटी की जायदाद में भी हिस्सेदार होगी। ये औरत है जिसको अल्लाह ने, फिर अल्लाह के नबी ने इज्जत दी है, अल्लाह के नबी ने मकाम दिया है। फिर औरतों को वो लोग ऐसे बाहर भेज देते थे, आपने फरमाया कर नफी बयूति खुन्ना, औरतें हैं तो अब घर की चार दीवारी में रहेंगी, मर्द कमा कर लाएगा। हजरत फातिमा की शादी हुई, हजरत अली रजी अल्लाह अनु घर तशरीफ ले, हजरत फातिमा के पास नई नई शादी हुई थी, आप तशरीफ ले तो हजरत अली मौजूद थे। आपने पहले दिनों में ही बता दिया कि औरत का क्या काम, मर्द का क्या काम। आपने हजरत अली का हाथ पकड़ा और कहा का मा काना खारिज अल बैति फअलैक, अली घर के बाहर के काम तू करेगा, वह मा काना दाखिल अल बैति फअला फातिमा, घर के अंदर के काम औरत फातिमा करेगी। औरत को घर की शहजादी बनाया, औरत को घर की मलका बनाया, मर्द के जिम्मे लगाए बाहर के काम। ये इस्लाम है जिसने बेटी को इज्जत दी, जिसने माँ को इज्जत दी, जिसने बीवी को इज्जत दी। फिर उनके यहाँ बीवियों पर जुल्म होते थे और ऐसे खुदा की पनाह जुल्म होते थे कि इंसानियत उसका तसव्वुर नहीं कर सकती, जिसका एक नक्शा मैंने तलाक की शक्ल में बयान किया है। और वहाँ क्या था, आपने फरमाया खैरुकुम खैरुकुम लिअहलिही, लोगों तुम में सबसे अच्छा वो है जो अपनी बीवी के साथ अच्छा हो। फिर आपने फरमाया क़यामत वाले दिन एक आदमी लाया जाएगा मालहू मिन हसनतिन युरजा लहू बिहा अलजन्नत, उसके पास कोई नेकी पले नहीं कि अल्लाह उसको नेकी के बदले में जन्नत भेजे, तो परेशान खड़ा होगा। तो क़यामत का दिन है, ला जुल्म अल्यौम, इंसाफ का दिन है, जुल्म नहीं है, सबको इंसाफ मिलेगा। अल्लाह फरमाएगा इसकी एक नेकी है, क्या नेकी है, इन्नहू काना यरहमु अयालहू, ये अपनी बीवी और अपने बच्चों के साथ बड़ा मेहरबान था, उनके साथ सख्ती नहीं करता था। अल्लाह फरमाएगा इसी नेकी के बदले में कि बीवी के साथ अच्छा था, बच्चों के साथ अच्छा था, जन्नत में ले जाओ। ये आपने बीवी का मकाम बयान फरमा दिया, ये बताने के लिए कि इस्लाम के आने से क्या रंग आए हैं। मेरे नबी ने आकर जहान को बसाया है, आपने आकर जहान को संभाला है।
वो आया जिसने ये जहां संभाला, वो हर नूरी बशरी से बाला, वो हर मौजज़े में नबियों से आला, वो तकवीम अहसन में सबसे निराला। वो आबाद करने जहान आ गया, जिसके आने से सबकी खुशी का सामान हो गया। वो मकसूद कौन व मकान आ गया, वो सारा का सारा कुरान आ गया। आप पूरे कुरान की तरह थे। अम्मी आयशा से किसी ने पूछा अल्लाह के नबी के अखलाक कैसे थे, जवाब सुनना जवाब। उन्होंने पूछा अल्लाह के नबी के अखलाक कैसे थे, हजरत आयशा ने कहा कुरान नहीं पढ़ते हो, बताया नहीं अखलाक कैसे थे, कहा कुरान नहीं पढ़ते हो। क्या मतलब, जो पूरा कुरान है वो मोहम्मद मुस्तफ़ा है, सारा कुरान मेरे नबी की हस्ती में उतरा हुआ था। कहा वो सारा का सारा कुरान आ गया, वो जिसे आदम ने अपनी निगाहों में देखा, तख्लीक फितरत के बाहों में देखा, वो इज्जत में अव्वल, वो अजमत में अव्वल, वो शौकत में अव्वल, वो रिफअत में अव्वल, वो इफ़त में अव्वल, वो इस्मत में अव्वल, वो यूशा से पहले, वो यूसुफ से पहले, वो आदम से पहले, वो ईसा से पहले, वो अव्वल का सरदार, वो आखिर का सरदार, वो सारे जहां का सरदार आ गया। ये हमारा नबी है, सारी कायनात का अकेला सरदार है। आप अभी माँ के पेट में थे, हजरत आमिना कहती हैं मेरे पेट से एक नूर की लाठ निकली, रोशनी निकली, और ऐसी निकली मुझे इसी वक्त बैठे बैठे मुल्क शाम के महल्लात आंखों से नजर आए। अभी तो नबी अंदर है और उसकी वजह से नूर फूट रहा है। जब आप बाहर आए हैं तो फिर बाहर आए तो कैसे था, सीरत इब्ने हिशाम, आप अली इस्लाम जब दुनिया में तशरीफ लाए, आपने बाहर निकलते ही सबसे पहले आप अली सलातो असलाम सजदे में गिर गए। अरे एक दिन का बच्चा है, अरे एक दिन का बच्चा है, वो पहले ही सजदे में गिर गया है। हजरत अम्र बिन उस्मान बिन अबिलास की वालदा कहती हैं जिस कमरे में मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई, हजरत आमना बिनत वहब के बतन से मैं उस वक्त बवक्त विलादत उस कमरे में मौजूद थी। फिर क्या हुआ, आप दुनिया में तशरीफ लाए, मैं क्या देखती हूँ, पूरा कमरा नूर से भर गया है, पूरा कमरा नूर से भर गया। और मैंने बाहर निकला तो देखी आपकी विलादत सुबह तहज्जुद के टाइम में हुई थी। कहते हैं मैं बाहर निकली तो सितारे बिल्कुल करीब आ गए थे, यानी सितारे भी सरकार का दीदार करने आ गए थे। कहने लगे इतने करीब आ गए थे मुझे ऐसे लगा इन्नहा लयकअन अलैया, ये अभी मेरे ऊपर गिर ना पड़े कहीं। मैं बाहर देखी तो सितारे नीचे थे, अंदर देखी तो रोशनी ही रोशनी थी। ये वो आया है जिसने पूरी दुनिया को जगमगाना है, अंधेरों को मिटाना है, वो सुबह रबी आए। शेर ऐसा है, उर्दू जरा उसकी फसीह है, मफहूम समझना, वो सुबह रबी की सहर में उजाला। सुबह रबी की सहर में उजाला क्या होता है, अरूज हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रबीउल अव्वल में आए। रबीउल अव्वल खुद रबीउल अव्वल को रबीउल अव्वल इसलिए कहते हैं कि इस महीने में मौसम बहार अरबों के यहाँ शुरू होती थी, ये बहार का आगाज होता था, तो उसको कहते रबी कहते हैं बहार को, अव्वल कहते हैं आगाज को। मौसम बहार का आगाज यहाँ से होता था तो उन्होंने उसका नाम रबीउल अव्वल रखा था। खुद मौसम बहार का महीना खुशी है, फिर उसकी सुबह सुबह जब रोशनी फूटती है और दिलों को सुकून मिलता है, फिर उस सुबह का भी वो वक्त जब रात ढल रही होती है, छट रही होती है और सुबह का चांदना शुरू हो रहा है, उसको सहर कहते हैं। अब देखें मौसम बहार की खुशी, फिर इसकी सुबह की खुशी, फिर इसकी सुबह को फूटने की खुशी खुशी। तो उसने कहा वो सुबह रबी की सहर का उजाला, मेरे नबी सुबह के पौ फूटने की रोशनी का सबब बने। वो सुबह रबी की सहर का उजाला, वो जिसको बहारों ने सदियों में पाला, वो जिसे हक ने खुद अपने सांचे में ढाला, खुद आप सांचे में ढाला, वो जिसने अंधेरों से हम सबको निकाला। वो आया है जिसने इस जहां को संभाला, हर नूरी बशरी से वो बहते रुबाला, हर मौजज़े में नबियों से वो आला। ये हमारा नबी सबसे आला, सबसे बाला, सबसे निराला, उस जैसा न कोई आया है, न आया है, न कभी आएगा। वो अहसन मिन कलम तरकत्तु आईनी, वो अजमल मिन कलम तलिदिन निसाओ। हजरत आसान ने कहा था या रसूल अल्लाह, उनका शायर जब बनू तमीम का आया था, उसने आकर अपने कौम की तारीफ में कसीदे कहे, तो हजरत हसान से हजूर ने कहा कि हसान उठ बोल। तो उसने अपने सरदारों की तारीफें की थी ईरान तुरान की मार कर, बेजा तारीफें, मुबालगा जिसको कहते हैं। लेकिन जब हजरत हसान उठे मस्जिद नबी में, बनू तमीम का वफद आया हुआ था और उनका सरदार वहां मौजूद था, उनकी तरफ से ज़िब्र कान इब्ने बद्र खड़ा हुआ था, अरबों का शहर, इधर से आपने हजरत हसान को खड़ा किया,
तो जब ज़ेबर कान अपना कसीदा कह चुका तो फिर हसन उठे, तो हज़रत हसन ने अपनी ज़बान से गोया कहा कि ज़ेबर कान तूने तो लफाजी की है, मुबालगा आरई से काम लिया है अपने सरदारों की तारीफ़ में, मैं आज अपने सरदार की तारीफ़ वो करूँगा जो मैंने आँख से देखी है। फिर कहा था कि अहसन अमीन कलम तरकत तुहनी व अजमल अमीन कलम तली दिन निसाओ, या रसूल अल्लाह आप जैसा हसीन दुनिया में किसी ने नहीं देखा, व अजमल अमीन कलम तली दिन निसाओ आप जैसा जमाल वाला किसी माँ ने जना ही नहीं, खुलिकता मुबर्र अन मिन कुल्ली ऐबिन कअन्नका कद खुलिकता कमा तशाउ, आप ऐसे ऐबों से पाक हस्ती हैं, आपको देखकर ऐसे लगता है जैसे आप कहते गए और रब बनाता गया। ये मेरा नबी है कि जिसकी खातिर अल्लाह ने कायनात को बनाया है, जिनकी बरकत से दुनिया ने चलना सीखा है, जो सब कुछ है, सब कुछ था, सब कुछ रहेगा। अल्लाह ताला में उनसे सच्चा इश्क नसीब फरमाए, सच्ची मोहब्बत सच्ची गुलामी नसीब फरमाए और उन्हीं की मोहब्बत पे जीना मरना नसीब फरमाए। इंशाल्लाह कोशिश होगी हमारे बाकी जुमे भी इसी तरह अल्लाह के नबी की शान में गुजरते रहे रबीउल अव्वल में। व आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।